आज हमारे साथ राजेश भाई आसरा यहाँ सैटेलाइट में रहते हैं। एज 49। 2 महीने पहले मेरे साथ आए थे यहाँ। इतना लंबा लिस्ट लिखवाया था, सिर्फ 2 महीने में ये बिल्कुल क्योर हो गया। ठीक है ना? ठीक, बढ़िया। पहली बार आए तब सबसे बड़ा प्रॉब्लम था वेट। 84 था। 84 kg था। અત્યારે છે 73। 11 किलो वेट सिर्फ 2 महीने में चला गया। दूसरा सबसे बड़ा प्रॉब्लम था स्नोरिंग। नस्कोरा इतने ज्यादा स्नोरिंग होता था कि कोई पास में सो भी नहीं सकता था। कितने दिन में चला गया? 2 महीने में, लगभग वो तो 1 महीने में चला गया। 1 महीने स्नोरिंग चला गया। ये न्यू डाइट सिस्टम का सबसे बड़ा फायदा है, स्नोरिंग चला गया। सैटेलाइट में बड़ा दुकान है तो पूरे दिन खड़ा रहना होता है। बहुत बड़ा नाम है स्टोर का। खड़े ही नहीं रह पाते थे। इतना अपना जो काफ ये जो इतना दुखता था वो लकड़े जैसी सॉलिड हो गई थी। उसकी डॉटर है, वो बोलती थी लिटरली हर रोज रात को वो दबा भी नहीं सकती थी, उतना सॉलिड था। आज बिल्कुल सॉफ्ट एकदम बिल्कुल सॉफ्ट हो गया और एक भी प्रॉब्लम नहीं है। थकान लगती है? थकान बिल्कुल, उससे तो 500 गुना एनर्जी हो गई है। एनर्जी 500 टाइम्स हो गई। रात को सो नहीं सकते थे, नींद एकदम रात को उठ जाते थे, दुखता था, इतना पेन इतना था कि वो सो नहीं सकते थे। अभी बिल्कुल शाम को कितने बजे? रात को 11 साढ़े 10 बजे तो नींद आ जाती है। नींद आ जाती है और सीधे 6 बजे खुल जाती है। बीच में बिल्कुल आपकी नींद डिस्टर्ब होती है? बिल्कुल नहीं। और इससे भी ज्यादा फायदा है वो थायराइड। उसको थायराइड ये सब पूरा बहुत पेन रहता था, बिल्कुल चला गया। बिल्कुल चला। थायराइड का रिपोर्ट निकलना है, थायराइड भी अच्छा हो जाएगा। और गैस जो पूरे दिन गैस चलता रहता था, वो डकारे खाते ही रहते थे, वो सब डॉक्टर बोलती है बिल्कुल चला गया। इसमें एनर्जी लेवल बढ़ गया, नींद अच्छी आती है, रात को थकान बिल्कुल पूरे दिन खड़ा रहना पड़ता है। मुझे मालूम है उसका काम अच्छा है। थायराइड चला गया, खड़े रहने में प्रॉब्लम नहीं है, पैर का दर्द चला गया, स्नोरिंग चला गया, वेट बिल्कुल 11 किलो कम हो गया। अभी और मैंने बोला है 6 किलो कम करना है। आपसे कितने पैसे लिए मैंने? कुछ नहीं, एक भी पैसा नहीं लिया मेरे से। हमारे न्यू डाइट सिस्टम में एक भी पैसा नहीं लेने का होता है, मुफ्त में अच्छा होना होता है। आप लोग भी ये वीडियो ज्यादा लोगों को शेयर करो। ये राजेश भाई इतने अच्छे आदमी है, 2 महीने में मेरे पास कम से कम 50 लोग भेजे हैं। आप लोगों को यही काम करना है। जो भी आपके पास दुखी है उसको हमारे पास भेजो। पैसे की कोई जरूरत नहीं है। आपके जो भी रोग है हम एक एक कब कर देंगे। आपको और कुछ बोलना और है? अविनाश भाई का थैंक यू बोले इतना कम है, क्योंकि मेरे को इतना चेंज हो गया है मेरे में कि इतना एनर्जी लेवल बढ़ गया है कि बात मत करो। थैंक यू। मेरा नंबर है 9879926220। उस पर आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो। अमरीश पटेल, न्यू डाइट सिस्टम। मुझे फ़ोन मत करना, ज़्यादा लोग होते हैं तो मैं फ़ोन नहीं उठा सकता हूँ। व्हाट्सएप पे मैसेज करना। थैंक यू वेरी मच।